दोस्तों, क्या आपके मोबाइल में भी आवाज़ नहीं आ रहा है? यानी आप परेशान हैं, आप बहुत सारे सेटिंग कर चुके हैं और आप यूट्यूब पे सर्च किए हैं कि आपके फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रहा है, तो उसे कैसे सही कर सकते हैं। बिल्कुल आप सही कर सकते हैं। मैं आपको 2-3 तरीके बताऊंगा जो ध्यान से सुनना पड़ेगा, और 2 तरीके बताऊंगा जो आपको करना पड़ेगा। 101% आपका हल हो जाएगा। सबसे पहला इंपॉर्टेंट बात यह आता है कि आपको फ़ोन में एक ऐसी सेटिंग होती है जिसकी वजह से आपके फ़ोन में कोई फ़ोन करता है तो कुछ भी नहीं बजता है। वो कारण आपको चेक कहाँ से करना है, मैं आपको बताता हूँ। वो कारण आपको ऊपर स्क्रॉल करना है और यहीं से आपको चेक करना है। आपको इसमें कुछ मिला, ऊपर कुछ मिला, नहीं मिला, स्क्रॉल करिएगा, ठीक है। आपको कुछ मिला, नहीं मिला, मिला, मुझे मिला। डू नॉट डिस्टर्ब, डू नॉट डिस्टर्ब ऐसा एक ओपन होता है जिसको यदि आप इसे ऑन कर देते हैं तो कोई भी यदि आपको कॉल करता है तो उसको कुछ भी नहीं सुनाई देता है, यानी डू नॉट डिस्टर्ब लग जाता है। तो इसको आपको ऑफ कर देना है। यदि आपको डू नॉट डिस्टर्ब यहाँ से नहीं मिलता है तो सेटिंग में जाना है और सर्च वाले बॉक्स में ऊपर जाना है और यहाँ पे सर्च करना है डू नॉट डिस्टर्ब। दोस्तों, जैसे ही आप डू नॉट डिस्टर्ब करेंगे यहाँ पे आपको डू नॉट डिस्टर्ब आ जाएगा और यहाँ पे डू नॉट डिस्टर्ब जो आप देख रहे हैं इसको यदि ऑन रहेगा इसको ऑफ कर देना है। मेन प्रॉब्लम नंबर 1 यहीं से आपका सॉल्व होगा। दूसरा प्रॉब्लम आपको ये देखना है कि सेटिंग में ही आना है। सेटिंग में आपको देखना है कि आपका साउंड एंड वाइब्रेशंस कहाँ है, ठीक है। साउंड कहाँ है, यहाँ पे आपको साउंड का ऑप्शंस मिल जाता है हर एक फ़ोन में, नीचे मिल जाता है। देखिए, साउंड एंड वाइब्रेशंस हर एक फ़ोन में मिलेगा। इस पर क्लिक करना है और देख सकते हैं एकदम माइनस है। इस यदि रिंगटोन वॉल्यूम माइनस है तो इसको यदि बढ़ाते हैं तो रिंगटोन बजने लगता है, देख सकते हैं, ठीक है। तो नंबर 1 प्रॉब्लम आप यहीं से भी सॉल्व कर सकते हैं। अब यहाँ पे सबको आपको ऊपर कर देना है क्योंकि आपको जो भी डिस्टर्ब रहेगा आप प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और उसके नीचे डू नॉट डिस्टर्ब भी मिल जाता है। यदि ये ऑन है तो इसको ऑफ कर लेना है। तो दोस्तों, आपका लमसम में 90 से 99% तक प्रॉब्लम आपका यहीं से सॉल्व हो जाता है जो मैंने आपको बताया। डू नॉट डिस्टर्ब और यहाँ से आपको बैलून पूरा करना है और यहीं से सॉल्व हो जाता है। कुछ प्रॉब्लम यदि आपका यहाँ से भी नहीं सॉल्व होता है तो कुछ बात को आपको ध्यान देना है। अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट करना है। कुछ ऐसे एप्लीकेशंस आपके फ़ोन में आ जाते हैं, यदि आप पावर को ऑफ करेंगे तो यहाँ से आपको रीस्टार्ट का ऑप्शन मिलता है। तो इसको यदि आप क्लिक कर देते हैं तो आपका फ़ोन बंद होकर ओपन होगा। और ऐसा प्रॉब्लम कब होता है, जब आपके फ़ोन में कुछ ऐसे एप्लीकेशंस वर्क करता है जिसकी वजह से आपका वो जो साउंड होता है वो काम नहीं करता है। तो वो रीस्टार्ट करने के बाद वो पुनः से काम करने लगता है। तो यही सेटिंग आपको करना है। 101 की का मैं बता दूँ 200% तक आपका हल हो जाएगा। यदि फ़ोन नहीं आ रहा है तो इतना काम आप सेटिंग चेक कर लीजिएगा और कर लीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए और सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसे वीडियो पाने के लिए।